एनएमएफ न्यूज। पूरी दुनिया में इंसानियत मर रही है और करोड़ों लोग रोज बिना खाना खाए भूखे सो जाते हैं। इससे दुनिया के ताकतवर देशों को कोई मतलब नहीं है। उनका बस मतलब है तो जमीन हड़पने, युद्ध करने और युद्ध का अभ्यास करने में लगा है। जी हाँ, ये तो आप जानते ही हैं कि रूस यूक्रेन में युद्ध चल रहा है। ताइवान और चीन युद्ध के मुहाने पर है और इधर फ्रांस में कई शक्तिशाली देशों का खूंखार लड़ाकू विमानों के साथ युद्ध अभ्यास चल रहा है। पहले आप वीडियो देखिए। तो देख लिया आपने क्या चल रहा है। तो देख लिया आपने, चीन ताइवान की सीमा के पास युद्ध अभ्यास कर रहा है तो भारत फ्रांस में अभ्यास कर रहा है। जानकारों की माने तो ये फ्रांस में हो रहा युद्ध अभ्यास चीन को जवाब है। खबरों की माने तो जो फ्रांस में युद्ध अभ्यास चल रहा है उसका नाम पिच ब्लैक है, जो चीन के लिए किसी काल से कम नहीं है। पिच ब्लैक के जबरदस्त अभ्यास में 17 देश हिस्सा ले रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि ये सभी 17 देशों का चीन के साथ कोई ना कोई विवाद है। इस अभ्यास में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन, मलेशिया, न्यूजीलैंड और भारत जैसे देश हैं और इसी अभ्यास में भारत भी हिस्सा ले रहा है। जानकारी के मुताबिक अमेरिका, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया अपने सबसे ताकतवर लड़ाकू विमान लेकर उतरे हैं। रक्षा मामलों के विशेषज्ञों की माने तो जो फ्रांस में युद्ध अभ्यास चल रहा है वो सबसे खतरनाक युद्ध अभ्यास है। फ्रांस राफेल के साथ है तो जर्मनी टाइफून के साथ है, तो भारत तेजस और सुखोई को लेकर पहुंचा है। अब हम बताते हैं कि पिच ब्लैक युद्ध अभ्यास क्या है। जानकारों की माने तो इस युद्ध अभ्यास का उद्देश्य मुख्य रूप से चीन के खिलाफ एक साथ होना है। उसके अलावा क्वाड देशों में रिश्तों को और मजबूत करने की कवायद है। आपको जानकारी होगी कि इस बार दक्षिण चीन सागर के पास चीन जिस तरह से ताइवान को घेरकर युद्ध अभ्यास कर रहा है, ऐसे में पिच ब्लैक युद्ध अभ्यास बहुत अहम माना जा रहा है। खबरों की माने तो यह युद्ध अभ्यास 19 अगस्त 2022 से लेकर 8 सितंबर 2022 तक होगा। इस युद्ध अभ्यास में 2500 जवान और 100 लड़ाकू विमान अलग अलग तरह के मिशन में अपनी ताकत का प्रदर्शन कर रहे हैं। जानकारी देते चले कि कोरोना महामारी के चलते यह युद्ध अभ्यास 4 साल बाद हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि चीन को घेरने के लिए क्या कर रहे हैं शक्तिशाली देश और क्यों। हम आपको एक बार फिर पूरा युद्ध अभ्यास की वीडियो दिखा रहे हैं, आप देखिए। एसआईपी की शुरुआत करना चाहते हो, आप ऑटोमेटिक